हेलो एवरीवन, माय नेम इज मयंक झुंझुनवाला एंड आई एम अ बीटेक स्टूडेंट एट आईआईटी कानपुर। सो टुडे आई एम गोइंग टू सॉल्व अ केमिस्ट्री पेपर विद यू। लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट क्वेश्चन। दे आर आस्किंग अस टू सी द कंपाउंड व्हिच हैज एस कॉन्फ़िगरेशन। सो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, एस कॉन्फ़िगरेशन कम्स when we have clockwise rotation, then we have S configuration, and when we have anti-clockwise, then we have R. So we have to just check out in which compound we have clockwise. So we have to first number the compounds according to their priority, and priority is given according to their molecular so not molecular, according to their atomic number. So let's check. In first part is given CH2Cl, Cl, CH3, H. So Cl will get first, this will get second, this will get third, and then fourth. So here the numbering is something like that. So it is anticlockwise, so it can be our answer. So let's check next part. CH2Cl, Cl, H, CH3. So here first would be this, second would be this, third would be this, and fourth would be this. So if you see, so there is only one slight change in this compound. If this is R, then this would automatically be R only. So let me go this way. 1, 2, 3, 4. So this is also anticlockwise, so this can't be our answer also. So let's check next part. इसमें क्या है? CH2Cl, H, CH3, and Cl. So here also we give numbering 1, 2, 3, 4. So here it goes like this. Again anticlockwise, so this is also not answered. So the answer is fourth part only. H, Cl, CH2Cl, CH3. Here when we give numbering, we have 1, 2, 3, and 4. So here we can see that the numbering is given clockwise. So this is S configuration. So this is our answer. ठीक है? मैंने क्या किया है? मैंने सिर्फ चेक किया है कि क्लॉकवाइज रोटेशन किसमें आ रहा है। जिसमें क्लॉकवाइज रोटेशन आएगा वो S configuration होगी, और जिसमें एंटी क्लॉकवाइज आएगा वो R होगी। तो आगे चलते हैं। एन अल्काइल ब्रोमाइड रिएक्ट्स विद सोडियम टू फॉर्म 4,5-डाइएथाइल ऑक्टेन। अल्काइल ब्रोमाइड इज। सो अपने को पता है जब ये सोडियम से रिएक्ट करता है तो अपने पास क्या होता है? ये क्वेश्चन नंबर 2 है। अपने को पता है जब कोई कंपाउंड सोडियम से रिएक्ट करता है तब वुड्स रिएक्शन टाइप की होती है। तो लाइक इसमें अपने को बनाना है 4,5-डाइएथाइल ऑक्टेन। डाइएथाइल ऑक्टेन कैसा होगा? इट वुड बी समथिंग लाइक दिस। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8। दिस इज ऑक्टेन एंड वी हैव डाइएथाइल ऑन फोर्थ एंड फिफ्थ पोजिशन। सो हेयर वी हैव डाइएथाइल मतलब CH2CH3 एंड हेयर वी हैव एथाइल। ओके, so we have to make this compound using the given four options. So let's check. First is given CH3, CH2, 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 Br. ठीक है? And second also I will write in the same form. So what we will see, when Na will come, it will take these two Br to form NaBr2, and the carbon chains will join themselves. So here we will get octane only, but we want 4,5-diethyl octane. So this is not our answer. This is simple Wood's reaction. And remember one thing, Wood's reaction is only used to prepare symmetrical compounds. So if you get to solve any unsymmetrical, so this can't be our answer. So let's check next part. I'm checking fourth part directly. CH3, CH2, CH2, CH, Br, CH2, CH3. Okay, and CH3, CH2, CH2, CH, Br, CH2, CH3. So here we can see when Na will come, this will take this Br2 and we will be left with this thing. So what is this? This is one. Let me make in chain form. So this will be CH,
it would join here, CH3, CH2, CH2, and here we would have ethene, and here also we would have ethyl. So we have 1, 2, 3, 4. We have ethyl on 4th and 5th position, so it is 4,5-diethyloctane. So this would be our answer. So, समझ में आ गया होगा, आगे चलते हैं. Again, organic chemistry. Question number 3. क्या बोले अपने से? We have been given C3H6Cl2. और इसमें अपन लोग alcoholic KOH पास कर रहे हैं. ठीक है? इससे अपने पास कोई एक कंपाउंड आ रहा है. इसमें अपन आगे इसका हाइड्रोबोरेशन करवा रहे हैं. तो अपने कोई R कंपाउंड मिल रहा है. ठीक है? और अगर हम एक्वस KOH डालेंगे इसमें तो डायरेक्टली अपने को R कंपाउंड मिल जाएगा. तो अपने को टी कंपाउंड का स्ट्रक्चरल फॉर्मूला बताना है. ठीक है? तो देखो मैं एक एक करके सॉल्व करता हूँ. पहले पार्ट चलते हैं. पहले इसमें अपने को क्या दिया हुआ? इसमें अपने को दिया हुआ है Cl Cl. ठीक है? इसमें जब मैं अल्कोहलिक KOH डालूंगा, अपने को पता है अल्कोहलिक KOH एलिमिनेशन करता है, एंड यहाँ पे अपने पास दो Cl है, तो इस पोजिशन पे दो बार एलिमिनेशन करेगा और अपने को क्या मिल जाएगा? अपने को मिल जाएगी अल्काइन. फिर अपन इसमें डाल इसका हाइड्रोबोरेशन करेंगे. हाइड्रोबोरेशन, ये जो रिएजेंट्स दिए हुए ना B2H6H2O2OH- हाइड्रोबोरेशन के लिए यूज किए जाते हैं. तो जब इसका हाइड्रोबोरेशन होता है तो अपने पास इथेनॉल बनता है. क्या बनेगा? CH3CH2CHO, नॉट इथेनॉल, प्रोपेनॉल. ओके, क्योंकि यहाँ पे दो वाटर मॉलिक्यूल्स आएंगे, दो OH आएंगे, फिर एलिमिनेट होगा, डबल बॉन्ड O बना लेंगे. सो वी विल गेट प्रोपेनॉल. ठीक है? और अपन जब इसमें एक कंपाउंड में एक्वस KOH डालेंगे तब क्या होगा? एल्कोहलिक KOH एलिमिनेशन करता है और एक्वस KOH क्या करेगा? वो Cl को रिप्लेस कर देगा OH से. सो वन Cl विल बी रिप्लेस बाय OH, अदर विल आल्सो बी रिप्लेस बाय OH. वी नो दैट टू OH आर नॉट स्टेबल ऑन अ कार्बन, सो दिस विल एलिमिनेट अ वाटर मॉलिक्यूल एंड विल फॉर्म अ डबल बॉन्ड O. सो फ्रॉम हेयर ऑल्सो वी आर गेटिंग प्रोपेनॉल. मतलब ये इसका स्केलेटल स्ट्रक्चर है. मैं इसको ऐसे लिखूँ तो ऐसे लिखा जाएगा CH3CH2CHO. दोनों से अपने को सेम आंसर मिल रहा है. इसका मतलब फर्स्ट पार्ट अपना सही आंसर है. ठीक है? आगे चलते हैं. क्वेश्चन नंबर 4. व्हाट इज सेइंग? 0.518 ग्राम सैंपल ऑफ लाइम वाज डिसॉल्वड इन HCl एंड देन कैल्शियम इज प्रेसिपिटेटेड एज CaC2O4. आफ्टर फिल्ट्रेशन एंड वॉशिंग द फिल्टर प्रेसिपिटेट रिक्वायर्ड 40 ml ऑफ 0.25 नॉर्मल KMnO4 सॉल्यूशन इन एसिडिक मीडियम फॉर कंप्लीट रिएक्शन. फाइंड आउट द परसेंटेज ऑफ Ca ऑन द लाइम सैंपल. तो अपने को एक चीज पता है कि लॉ ऑफ इक्विवेलेंस, अपने पास नंबर ऑफ इक्विवेलेंट दोनों तरफ सेम आएंगे. ठीक है? तो नंबर ऑफ इक्विवेलेंट सेम आते हैं, तो नंबर ऑफ इक्विवेलेंट्स KMnO4 के जितने होंगे उतने CaO के भी होंगे कैल्शियम ऑक्साइड के. तो KMnO4 के कितने हैं? 40 ml इंटू 0.25 नॉर्मेलिटी, ये हो जाएंगे नंबर ऑफ इक्विवेलेंस. और इधर क्या होते हैं? यहाँ पे मैं नंबर ऑफ इक्विवेलेंस कैसे लिख रहा हूँ? अपने पास फॉर्मूला होता है ना, मोलर मास अपॉन इक्विवेलेंट मास, मैं मास अपॉन इक्विवेलेंट मास, सॉरी, तो मास ऊपर अपॉन इक्विवेलेंट मास. कैल्शियम ऑक्साइड का मोलर मास कितना होता है? कैल्शियम का 40 होता है, ऑक्सीजन का 16 होता है, तो कैल्शियम ऑक्साइड का हो जाएगा 56. तो इक्विवेलेंट मास कितना हो जाएगा? 56 डिवाइड बाई 2, क्योंकि कैल्शियम पे प्लस 2 चार्ज होता है. तो यहाँ से अपन मास निकाल लेंगे. हाँ, इसको 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे ताकि मिली इक्विवेलेंस चेंज हो जाए. तो अपने पास मास कितना आ जाएगा? 40 × 0.25 × 56 / 2 × 1000. ठीक है? फिर इसको सॉल्व कर लेंगे. 2 × 427 × 0 = 25 × 4 = 100 × 4000 and 100. So we are getting 0.27 grams. ठीक है? So mass is 0.27 grams and what we found, we have to found out mass of percentage of CaO. So percentage of CaO कितना हो जाएगा? Percentage of CaO is equal to 0.27 upon total mass कितना है? 0.518 multiply by 100. ठीक है? इसको अपन सॉल्व कर लेंगे. इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा? 272, approximately 540. So it is coming somewhat about 50%
less than 50% because it is 540. So here it would be something less than 2. So we will get something greater than 50%, means like approximately 54%. So A part is our correct answer. So आगे चलते हैं. Correct order of leaving group ability of SN2 reaction. Okay. तो इसमें तो अपने को देखते दिख जाना चाहिए कि यहाँ पे टोसाइलेट आयन है और टोसाइलेट आयन की लिविंग ग्रुप एबिलिटी बहुत ज्यादा होती है क्योंकि इसमें एक तो ऑक्सीजन के साथ रेजोनेंस हो रहा है और दूसरा बेंजीन रिंग के साथ रेजोनेंस हो रहा है और प्लस CH3 ग्रुप लगा हुआ है जो प्लस आई ग्रुप है तो वहां से भी अपना नेगेटिव चार्ज स्टेबिलाइज होता है तो सब कहीं पे भी TSO- आ जाता है तो वो सबसे अच्छा लिविंग ग्रुप होता है तो इसमें सही आंसर बी पार्ट हो गया. ठीक है तो ये कैसे है ये क्वेश्चन 5 इसमें क्या दिया हुआ है अपने को TSO- दिया हुआ है. इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है तो जो ऑक्सीजन में नेगेटिव चार्ज होता है वो यहाँ से रेजोनेंस कर रहा होता है यहाँ से रेजोनेंस कर रहा होता है इस रिंग में भी रेजोनेंस कर रहा होता है और यहाँ से प्लस आई इफेक्ट आ रहा होता है तो ये हाईली स्टेबल है. ठीक है इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा बी पार्ट. तो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 इसमें क्या बोल रहे हैं अरेंज द फॉलोइंग इन इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एसिडिक स्ट्रेंथ. तो इसमें अपन सबसे पहले तो ऑप्शन एलिमिनेट करना सीखना चाहिए तो इसमें सबसे पहले तो इसमें वापस अपने को CF3SO3H दिख रहा है तो ये सबसे ज्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ इसी की होती है क्योंकि मैंने अभी बताया जब इससे H+ निकलेगा तब ऑक्सीजन में नेगेटिव चार्ज बनेगा और फिर नेगेटिव चार्ज दोनों ऑक्सीजन के साथ रेजोनेंस कर सकता है और यहाँ पे CF3 है तो यहाँ से तो अपने को दिख रहा है कि इसमें बहुत ज्यादा रेजोनेंस होगी क्योंकि CF3 में नेगेटिव हाइपर कंजुगेशन लगता है नेगेटिव हाइपर कंजुगेशन लगेगा तो यहाँ पे स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी तो सबसे ज्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ तो फर्स्ट की होगी और फिर वी हैव टू चेक बिटवीन थर्ड एंड फोर्थ नो. सो थर्ड और फोर्थ में अपने पास जो है ऑक्सीजन का रेजोनेंस करेगा मतलब वैसे होगा कुछ CH3C(OO) नेगेटिव बनेगा तो ये ऑक्सीजन पे नेगेटिव इस वाले ऑक्सीजन का रेजोनेंस करेगा. ठीक है कैसे करेगा ऐसे करेगा देखो CH3C(OO) नेगेटिव का सेकेंड रेजोनेंस पेयर क्या बनेगा ऐसा करके. ठीक है और वहीं ME वाले केस में यहाँ पे O नेगेटिव आएगा यहाँ पे H आएगा तो इसके पास सिर्फ प्लस आई है और कुछ भी नहीं है प्लस आई से तो ये डिस्टेबलाइज हो जाएगा. ठीक है तो ऑब्वियसली बात है फोर्थ वाला जो है वो थर्ड वाले से बढ़िया होगा और सबसे बढ़िया है फर्स्ट वाला. तो ये ऑर्डर किसमें मेंटेन हो रहा है अपन चेक कर लेते हैं. ये ऑर्डर मेंटेन हो रहा है सेकंड पहले तो फर्स्ट सबसे बड़ा होना चाहिए तो फर्स्ट सबसे बड़ा इसी इन दोनों में फिर सेकंड ठीक है फोर्थ और थर्ड में फोर्थ आ गया उसका सही ऑप्शन हो गया ए पार्ट. तो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 7 इसमें क्या बोल रहे हैं अ स्टूडेंट हैज 20 बॉल्स इन हिज बास्केट हिज फ्रेंड गेव हिम 2 मोर बॉल्स ही वांट टू नो द सिग्निफिकेंट फिगर्स इन हिज कैलकुलेशन. सो ये तो सिंपल कैलकुलेशन है 20+2 22 होगा लेकिन अपने को 22 में सिग्निफिकेंट फिगर्स बताने हैं. तो ये चीज आपने पढ़ी होगी कि जब भी कोई कांस्टेंट नंबर टाइप का होता है मतलब जैसे कि 22 है तो अपन 22 को 22.000 लिख सकते हैं और इसमें इनफाइनाइट जीरोस आएंगे तो इसमें अपन नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स काउंट नहीं कर सकते क्योंकि वो इनफाइनाइट होते हैं. तो जब भी कोई इस टाइप का फिक्स नंबर होता है तो उसमें सिग्निफिकेंट फिगर्स इनफाइनाइट आते हैं तो इसका आंसर इनफाइनाइट होगा. ठीक है सो देयर आर इनफाइनाइट सिग्निफिकेंट फिगर्स. ठीक है फिर आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट में क्या बोल रहे हैं ये लोग दे आर सेइंग दैट एन ऑर्गेनिक कंपाउंड कंटेनिंग ऑक्सीजन कार्बन हाइड्रोजन एंड नाइट्रोजन कंटेन्स 20% कार्बन 6.7% हाइड्रोजन 46.67% नाइट्रोजन. तो अपने को मॉलिक्यूलर मास दिया हुआ है और अपने को मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बताना है. ठीक है तो नाइट्रोजन कार्बन सबसे पहले अपने को दिया हुआ 20% कार्बन हाइड्रोजन कार्बन कितना दिया हुआ है 26.7 46.67. ठीक है तो इसको अपन मोलर मास की डिवाइड करें तो ये हो जाएगा 20/12 ये हो जाएगा 6.7/1 और ये हो जाएगा 46.67/14. तो ये कितना हो जाएगा ये हो जाएगा 1.67 टाइप समथिंग एंड यहाँ पे 6.7 ही रहेगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा यहाँ पे आ जाएगा
यहाँ पर आ जाएगा 3 point something, ठीक है, मतलब 3.4 something जब आएगा। और क्या बचा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन कितना हो गया 20 + 6.7, 26.7, और इसमें 46.7 और जोड़ ले 14, 12, 13, 3, 1, 7, मतलब मैं अप्रोक्सीमेट निकाल रहा हूँ 73.4 है, बचा कितना, बच गया 20 point something, मतलब 25, 26, 26.8 टाइप बच गया। तो ये कितना हो जाएगा, हो जाएगा 26.8 डिवाइड बाय 16, सो इट विल अप्रोक्स कम 1.67 ओनली। सो इफ यू टेक रेशियो, सो इट इज 1:4:2:1, सो इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या हो जाएगा, CH4N2O। इसका मॉलिक्यूलर मास चेक कर लो, 12, 4, 28 और 16, सो हाउ मच इट विल कम, 16, 16, 32, 32.28, हाउ मच, 40, 50, 60। सो एंड वी हैव गिवन, वी हैव आल्सो गिवन दैट मॉलिक्यूलर मास 60, सो दिस इज अवर फाइनल आंसर, CH4N2O। तुमसे क्या पूछा है, द टोटल नंबर ऑफ आइटम्स, टोटल नंबर ऑफ आइटम्स कितने हुए, 4, 5, 6, 7, 8, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा 8, ठीक है। तो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 9 पे, क्या बोले अपने से, क्वेश्चन नंबर 9 क्या बोल रहे हैं, 500 ग्राम सैंपल ऑफ CaCO3 के 70 ग्राम CaO, अपने को पता है CaCO3 को हीट करते हैं तो CaO + CO2 बनता है, ठीक है, तो ये 70 ग्राम बन रहा है, तो बेटा इस एक मोल से इसका एक मोल बनेगा, तो 70 ग्राम CaO मतलब कितने मोल हो गए, मतलब 70 अपन CaO का मोलर मास कितना हो जाएगा, 40 + 16, 56, कितने मोल्स है, तो 76 अपन 50 मोल CaO के हैं, तो उतने CaCO3 भी होंगे, कितने मोल्स ऑफ CaCO3 भी होंगे, ठीक है, तो मास कितना होगा CaCO3 का, CaCO3 का मोलर मास होता है 100, तो ये कितना हो जाएगा, 76 अपॉन 50, 70 अपॉन 56, सॉरी, तो ये कितना हो जाएगा, इसको अगर मैं मानूं कि चलो मैं 200 रुपये काट देता हूँ, कटेगा नहीं, मतलब मैं अप्रोक्सीमेटली निकाल रहा हूँ 140 आएगा, तो बच्चा कितना, टोटल 540 गया 360 समथिंग, ठीक है, तो अपने को 360 आ रहा है, अपने को निकालना है परसेंटेज इम्प्योरिटी, मतलब 360 ग्राम इम्प्योरिटीज है अप्रोक्सीमेटली, इतनी अप्रोक्सीमेटली इम्प्योरिटीज है, ठीक है, क्योंकि प्योर कंपाउंड तो इतना ही मोल था जितना CaO बन रहा है, इतने मोल से इतना ग्राम आ रहा है, मतलब इतना ही प्योर है, तो परसेंटेज इम्प्योरिटी हो जाएगी कितनी, 360 अपॉन टोटल into 100, so this will come approximately 72% or so, ठीक है, so this is close to 75%, so this is our correct answer, so let's move for, और actually मैंने यहाँ पे ज़्यादा approximate कर दिया क्या, 70/56 × 100 कितना होगा, मैं निकाल लेता हूँ, 70/56 × 200, so it will come 125 grams, तो ये कितना हो जाएगा, 360 की जगह हो जाएगा 375, तो यहाँ पे हो जाएगा 375/500 × 200, so this will cancel and we will get 5, 735 - 275%, ठीक है, तो exact 75% आ रहा है। और इसमें क्या पूछा आपने से, इसमें आपने से पूछा है क्वेश्चन नंबर 10 में, क्या बोल रहे क्वेश्चन नंबर 10 में, ये लो, अ मोल ऑफ N2H4 लॉसेस 10 मोल्स ऑफ इलेक्ट्रॉन टू फॉर्म अ न्यू कंपाउंड Y, ठीक है, तो N2H4 दिया हुआ है अपने को, ठीक है, ये 10 मोल इलेक्ट्रॉन्स लूज करता है, अज्यूम दैट ऑल द नाइट्रोजन अपीयर्स इन द न्यू कंपाउंड, व्हाट इज द ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ नाइट्रोजन इन Y, तो इससे कोई नया कंपाउंड बन रहा है जिसमें सारी नाइट्रोजन है, ठीक है, दैट कंटेन्स ऑल नाइट्रोजन, ठीक है, तो अपने को चाहिए कि उसमें नाइट्रोजन की ऑक्सीजन से कितनी है, तो इसमें कितनी होती है, इसमें नाइट्रोजन की ऑक्सीजन से कितनी होती है, -2 होती है एक नाइट्रोजन की, क्योंकि -4 + 4 0 हो जाएगा, और अपने को दिया हुआ 10 मोल इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, तो एक नाइट्रोजन कितना लूज कर रहा होगा, एक नाइट्रोजन लूज कर रहा होगा 5 मोल इलेक्ट्रॉन, ठीक है, अभी -2 है, 5 मोल इलेक्ट्रॉन उसने लूज कर दिया, मतलब इसकी ऑक्सीजन स्टेट 5 बढ़ गई, कितना हो गया, +3, इसमें आंसर क्या आ जाएगा, +3, ठीक है, तो सिंपल क्वेश्चन था, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 में, क्या बोल रहा है,
वाइट फॉस्फोरस P4 जब एनए उसके साथ रिएक्ट कर रहा है तो अपने को पता है क्या बनता है, फॉस्फीन बनती है और NaH2PO2 बनता है। फिर क्या बोल रहा है, इसको अपन ने HCl के साथ रिएक्ट किया, क्या होगा, ऑब्वियसली बात है H3PO2 बन जाएगा। फिर अपने को इसकी बेसिटी पूछी है, तो इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है H3PO2 का, ऐसा होता है H H OH और एक डबल बॉन्ड हो। बेसिकली मतलब क्या होता है, वो वाला हाइड्रोजन जो किसी इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम जुड़ा हुआ, तो यहाँ पर ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ एक ही हाइड्रोजन है, तो मतलब इसकी बेसिटी कितनी हो गई, बेसिटी हो गई 1। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर क्या आ गया, यहाँ पे आंसर आ गया वो। ठीक है, तो आगे चलते हैं। जब तो फॉलोइंग कंपाउंड होता है एग्जिस्ट, तो इसका तो सीधे सीधे आंसर Pi5 है। क्यों? क्योंकि आयोडीन का साइज बहुत बड़ा होता है, तो पांच पांच आयोडीन फॉस्फोरस के आसपास रह नहीं पाते बड़े बड़े, इसलिए Pi5 एग्जिस्ट नहीं करता। Pi3 एग्जिस्ट करता है लेकिन Pi5 एग्जिस्ट नहीं करता। ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिख दू क्या, ड्यू टू लार्ज साइज ऑफ आयोडीन Pi5 कांट एग्जिस्ट बट Pi3 एग्जिस्ट। ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं। विच ऑफ द फॉलोइंग कंपाउंड इज यूज्ड इन फायर एक्सटिंग्विशर, बेकिंग सोडा है तो सिंपल है। फिर विच ऑफ द फॉलोइंग मेटल पेयर्स ऑन बर्निंग इन मॉइस्चर डू नॉट गिव अ स्मेल ऑफ अमोनिया। ठीक है, अमोनिया की स्मेल नहीं देते, तो आपको पता होना चाहिए कि जो हाईली रिएक्टिव मेटल्स होते हैं वो नाइट्रोजन, इसमें अमोनिया की स्मेल कौन नहीं देगा, जो नाइट्रोजन से रिएक्ट नहीं करेगा। नाइट्रोजन से कौन सी रिएक्ट नहीं करते, जो सबसे टॉप पे होते हैं, कैल्शियम हो गया, पोटेशियम हो गया, सोडियम हो गया, जो ये टाइप के मेटल्स होते हैं ना जो हाईली एक्टिव होते हैं, ये नाइट्रोजन के साथ रिएक्ट नहीं करते, डू नॉट रिएक्ट विथ नाइट्रोजन। तो देखो ये किसमें दिया हुआ है ऑप्शन में, सो मैग्नीशियम तो करता है, कैल्शियम सोडियम पोटेशियम सोडियम, अच्छा ऐसा दिया हुआ क्या, तो इन दोनों में फिर अपन लोग हाईली रिएक्टिव निकाल लेते हैं, हाईली रिएक्टिव सोडियम और पोटेशियम है तो ये आंसर हो जाएगा। मतलब कैल्शियम कुछ हद तक कर जाएगा लेकिन पोटेशियम सोडियम बहुत ज्यादा रिएक्टिव है तो ये नहीं करेंगे। इसका सही आंसर क्या हो गया, पोटेशियम और सोडियम। तो आगे चलते हैं, मैं यहाँ से कैल्शियम हटा देता हूँ, आपको कंफ्यूजन होगा। फिर आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पे। फिर चलेंगे क्वेश्चन नंबर 15 में, क्या बोले, विच ऑफ द फॉलोइंग इज मोस्ट बेसिक, तो ये भी सिंपल क्वेश्चन है। देखो जो अपना ZnO और Al2O3 है, ये दोनों तो एम्फोटेरिक है, और जो अपना As2O3 होता है वो तो एसिडिक होता है, तो क्या बचा, K2O, और K2O वैसे भी मोस्ट बेसिक होता ही है। ठीक है, तो इसका आंसर हो गया K2O, आधा हो गया। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पे, क्या बोल रहा है, फिनॉल, फिनॉल को अपन जब NaOH CO के साथ ट्रीट करते हैं तो क्या बनता है, O- और यहाँ बन जाएगा COO-, बाद में इसका अपन लोग हाइड्रोलिसिस करेंगे तो ये सैलिसिलिक एसिड बन जाएगा। ठीक है, OH COOH। ठीक है, फिर इसमें अपन लोग डाल रहे हैं Al2O3 CH3COH, ये कॉम्बिनेशन से, ये इस कॉम्बिनेशन से क्या बनता है, इस कॉम्बिनेशन से एसिटिक एनहाइड्राइड बनता है। ठीक है, और जो अपन लोग इसकी रिएक्शन एसिटिक एनहाइड्राइड से करते हैं तब अपने पास एस्पिरिन आना था, क्या आता है, एस्पिरिन। तो इसका सही आंसर होगा एस्पिरिन, OH C डबल बॉन्ड O O सॉरी गलत बना दिया, एक्चुअली मैं COH रिएक्ट नहीं करता, OH रिएक्ट करता है, तो ये एस बनेगा, COH ऐसे ही रहेगा, और जो अपना OH है वो O C डबल बॉन्ड O CH3 रहेगा। तो ये क्या होता है, ये होता है एस्पिरिन का स्ट्रक्चर। जो अपन लोग सर दर्द में या फिर किसी भी पेन पे मेडिसिन खाते हैं वो एस्पिरिन होती है, इसका आंसर क्या होगा, एस्पिरिन। आगे चलते हैं, विच हैज मोस्ट एसिडिक हाइड्रोजन, तो इसमें तो O- बनेगा, तो इसमें तो कुछ रेजोनेंस नहीं हो रहा क्योंकि बीच में एक CH2 तो ये तो हो नहीं सकता, इसमें भी कुछ रेजोनेंस नहीं हो रहा, इसमें बस दो आई इफेक्ट है, इसमें भयंकर रेजोनेंस होगा, O- बनेगा तो जो नेगेटिव चार्ज है वो पूरी रिंग से रेजोनेंस करेगा, तो यही इसका आंसर होगा, इसमें तो कुछ भी नहीं है, तो इसका आंसर C पार्ट है, तो ये तो स्ट्रेट क्वेश्चन था।
फिर चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पे. क्वेश्चन नंबर 18 इसमें क्या बोल रहे हैं, हाउ मेनी ऑफ द कंपाउंड्स आर मोर एसिडिक इन फिनॉल. फॉर्मिक एसिड तो अपने को पता ही है सबसे एसिडिक होता है. फॉर्मिक एसिड याद रखना, फॉर्मिक एसिड जो होता है फिनॉल से ज्यादा एसिडिक होता है, ये फैक्ट है. मतलब इसके पीछे करेक्ट रीजन है लेकिन ये समझाने में बहुत टाइम जाएगा. फिर पिक्रिक एसिड दिया हुआ है अपने को. पिक्रिक एसिड भी अपने को पता है बहुत स्ट्रांग एसिड होता है. क्यों स्ट्रांग होता है? क्योंकि इसमें फिनॉल तो होता ही है, साथ में तीन तीन NO2 लगे रहते हैं. ठीक है, मतलब ये NO2 तो माइनस आई वाले हैं, माइनस आई माइनस एम, तो ये तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपनी तरफ खींचेंगे ऐसे करके, तो O माइनस बहुत ज्यादा स्टेबल हो जाएगा. तो पिक्रिक एसिड भी इसका आंसर है, फॉर्मिक एसिड भी होता है, सारे नाइट्रोफिनॉल्स भी होंगे, क्योंकि नाइट्रोफिनॉल्स में भी कम से कम एक एक नाइट्रोजन तो आ ही रहा है ना, एक नाइट्रो ग्रुप तो आ ही रहा है ना. नाइट्रो ग्रुप हमेशा माइनस आई माइनस एम लगा के ओ माइनस को स्टेबलाइज करेंगे, तो ऑल्सो नाइट्रोफिनॉल भी इसका आंसर है, पैरा नाइट्रोफिनॉल भी इसका आंसर है. हाँ, मेटा नहीं होता उसमें, दूसरे कारण आ जाते हैं, तो उसलिए यहाँ पे दिया हुआ भी नहीं है. तो ऑल्सो सही है, पैरा सही है, फॉर्मिक सही है, पिक्रिक सही है, और कोई ऑप्शन है? बेंजोइक एसिड छूट गया क्या? बेंजोइक एसिड तो होता ही है, बेंजोइक एसिड के नाम में एसिड है, ये फिनॉल से एसिडिक होता ही है. ठीक है, इसका सही आंसर कितने हो गए? 1 2 3 4 5. इसका आंसर क्या हो गया? 5. ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं. क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर 19 में? क्वेश्चन नंबर 19 में मुझसे बोल रहे हैं pH दिया हुआ है 7 और 6, तो H प्लस कंसेंट्रेशन कितनी हो गई? 10 पावर माइनस 7, और दूसरे केस में 10 पावर माइनस 6. तो यहाँ से आप लोग KW निकाल लेंगे, अपने को पता है OH भी तय होगा, तो KW हो जाएगा 10 पावर माइनस 14, और इस केस में हो जाएगा 10 पावर माइनस 12. तो यहाँ पे अपने को वैन टॉफ इक्वेशन लगानी है. कौन सी क्वेश्चन? वैन टॉफ इक्वेशन होती है ना, परी होगी लॉग ऑफ K2/K1 इज इक्वल टू डेल्टा एच अपॉन 2.303 R 1/T1 - 1/T2. इसमें अपन लोग वैल्यू डालते हैं, लॉग K2 है 10 पावर माइनस 12, K1 है 10 पावर माइनस 14, डेल्टा एच अपने को निकालना है 2.303 R अपने को पता है 2.303 R अपने को पता है 2 कैलोरी होता है, 1/T1 कितना दिया हुआ है 25 हो जाएगा 298, और ये हो जाएगा 298 माइनस 35 हो जाएगा कितना 308. तो अपन यहाँ से सॉल्व करेंगे, फिर अपन इसे सॉल्व करेंगे तो अपने पास जो डेल्टा एच की फाइनल वैल्यू आएगी, आप लोग सॉल्व कर लेना, ये आएगी 84.55 कैलोरी किलो कैलोरी पर मोल. ठीक है, यह मैंने आर को क्या यूज किया है, 2 कैलोरी पर मोल पर कैलोरी. ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो गया? पॉजिटिव आएगा, इसका आंसर हो जाएगा ए पार्ट. ठीक है, तो समझ में आ गया होगा. आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 20 पे. क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर 20? अच्छा, ये तो बिना पेन के हो जाएगा. डेल्टा एच निकालना है. तो पहली बार तो स्पॉन्टेनियस रिएक्शन में डेल्टा जी नेगेटिव ही होगा, तो फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन तो ऐसे एलिमिनेट होगा, ऐसे फर्स्ट सेकंड और फोर्थ बचे, क्योंकि डेल्टा जी स्पॉन्टेनियस रिएक्शन में नेगेटिव ही होता है, और डेल्टा एच नेगेटिव ही दिया है, तो इसको तो अपन ने चेक नहीं करना है कि दोनों ऑप्शन नेगेटिव है, अपने को डेल्टा एच चेक करना है. तो वो डेल्टा एच नेगेटिव है, और अपने को पता है कि डेल्टा जी इज इक्वल टू डेल्टा एच माइनस की डेल्टा एच होता है. डेल्टा एच नेगेटिव दिया दोनों ऑप्शन में, वैसे भी नेगेटिव होगा. क्यों? क्योंकि पहले 2 मोल्स, अब 2 मोल्स बन रहे 3 मोल्स है, मतलब पहले ज्यादा रैंडमनेस थी, अब रैंडमनेस कम हो गई. डेल्टा एच नेगेटिव है, डेल्टा एच नेगेटिव है, तो क्या होगा? यहाँ पे भी नेगेटिव, डेल्टा एच भी नेगेटिव, तो यहाँ पे कुछ पॉजिटिव क्वांटिटी आएगी. और अपने कुछ ये कि डेल्टा जी नेगेटिव हो, तो डेल्टा जी नेगेटिव कब होगा? जब डेल्टा एच भी नेगेटिव होगा, वरना फिर ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, तो डेल्टा जी नेगेटिव आ नहीं सकते, डेल्टा जी फिर पॉजिटिव ही आएगा, डेल्टा एच को नेगेटिव होना पड़ेगा. सही आंसर क्या होगा? डेल्टा एच नेगेटिव और डेल्टा जी भी नेगेटिव. ठीक है, तो ये किसमें दिया हुआ है? ये दिया हुआ है लास्ट पार्ट में. ठीक है, तो समझ में आ गया होगा. अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 21. तो इसमें क्या बोल रहा है? इसमें बोल रहा है डेल्टा एच और डेल्टा एच दिया हुआ है, अपने को निकालना है टेम्परेचर एट विच गिव्स एनर्जी जीरो. तो इसमें तो ये फॉर्मूला लगाना है, डेल्टा जी इज इक्वल टू डेल्टा एच माइनस की डेल्टा एस, और इसको जीरो के इक्वेट कर देना है. तो टी कितना आ जाएगा? टी आ जाएगा डेल्टा एच अपॉन डेल्टा एस.
डेल्टा एच कितना है? 40.6363 किलो जूल को जूल में कन्वर्ट कर लिया, डिवाइड बाय 108.8। ठीक है, तो इसको सॉल्व कर लेंगे। तो सॉल्व करने से क्या होगा, यहाँ तो आ जाएगा 40.6303 अपॉन 109 किलोग्राम का अप्रोक्सीमेटली। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 109। मैं कैलकुलेटर से सॉल्व कर लेता हूँ। 40.6303 डिवाइड बाय 109, तो इट्स कमिंग अप्रोक्सीमेटली 372। ठीक है, 373। सो ये इसका आंसर है, दिया हुआ है फोर्थ पार्ट में, तो फोर्थ पार्ट इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 22 में। क्या बोले, लिस्ट ऑफ स्पीशीज दिया आपने को, बता नहीं स्क्वायर प्लेनर शेप किसका है। तो XZF4 का स्क्वायर प्लेनर होता ही है, ऐसे होता है XZF4, XZF F F F, दो लोन पे ऊपर होते हैं, दो लोन पे नीचे रहते हैं, और ये प्लेनर रहता है। ठीक है, एक तो XZF4 हो गया फर्स्ट, CH4 तो टेट्राहेड्रल होता है, NH4 भी टेट्राहेड्रल होता है, SF4 भी, SF4 शायद, हाँ SF4 स्क्वायर प्लेनर होता है, SF4 ऐसा होता है ना, SF4 ऐसा होता है, SF4 भी स्क्वायर प्लेनर है। ठीक है, उसके बाद क्लोरेट, नहीं क्लोरेट स्क्वायर प्लेनर नहीं होता, PtCl4 स्क्वायर प्लेनर होता है। ठीक है, PtCl4, सॉरी PtCl4 2-, ये भी स्क्वायर प्लेनर होता है। ठीक है, तो इसका सही आंसर कितना होगा, 1, 2, 3, इसका सही आंसर है 3। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 23। क्या बोल रहे हैं इसमें, इसमें से कितनी पैरामैग्नेटिक है और लीनियर है। ठीक है, तो ये तो सिंपल है यार, Hg2+, मतलब सबका स्ट्रक्चर बना के देखना पड़ेगा आपको, सबका स्ट्रक्चर बना के देखना पड़ेगा, तो सबका स्ट्रक्चर जब अपन बनाएंगे तो अपने को समझ में आ जाएगा कौन सा पैरामैग्नेटिक है कौन सा लीनियर है। मैं एक दो करता हूँ, जैसे कि NO2 है, NO2 एक एक्सेप्शन है, ये पैरामैग्नेटिक होता है। ठीक है, लेकिन ये लीनियर नहीं होता, लेकिन ये लीनियर नहीं होता, तो ये अपना नहीं होगा ऑप्शन। और ऐसे अपन सारे कर लेंगे, जैसे कि मैं कौन सा करूँ, Hg2+ मान लो। ठीक है, हाइड्रोजन हीलियम, मतलब इसमें दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो दो चार हो गए लेकिन पॉजिटिव, मतलब इसमें 3 इलेक्ट्रॉन है, मतलब ये पैरामैग्नेटिक तो है। ठीक है, फिर अपने को बोला लीनियर, Hg2+ भी एस टाइप का ही होता है, तो ये लीनियर तो होता है, तो ये सही है। वैसे अपन सारे सॉल्व कर लेंगे, तो ये थोड़ा इजी क्वेश्चन है, तो इसमें मैं आगे बढ़ता हूँ। ओके, मैं वो आगे बढ़ता हूँ इस क्वेश्चन से, मतलब सॉल्व करना बहुत इजी है, उसमें बस सबके स्ट्रक्चर में चेक करना है। क्वेश्चन नंबर 24 में क्या बोल रहा है, एग्जैक्ट नंबर ऑफ लोन पेयर बताने हैं। ठीक है, तो XZF4 पे कितने होते हैं, चार, XZ पे 8 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ठीक है, 8 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना XZ पे, तो उसमें से चार यहाँ पे यूज जाएंगे, तो कितने बचेंगे, 4। अब जो बताना है लोन पेयर कितने हैं, लोन पेयर कितने हो जाएंगे, 2, 2 × 2 = 4, तो 2 किस किस में, सब में ही है, फर्स्ट में निकाला। फिर XZO4 में क्या होगा, XZO4 का स्ट्रक्चर तो इस टाइप का होता है। ठीक है, तो इसमें तो चारों के पास दो डबल डबल बोन वाली है, इसलिए इसमें XZO4 पे कितने हो गए, 0। तो 0 किसमें दिया हुआ है, इसमें इसमें दिया हुआ है, तो ये अपना सही आंसर हो गया। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 25। क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि टोटल नंबर ऑफ ऑप्टिकली एक्टिव आइसोमर्स बताने हैं अपने को। ठीक है, करते हैं इस टाइप से है, SO(H)OH(OH)OH, इसके बताने ना, तो चलो एक एक करके बनाते हैं। देखो सबसे पहले तो ऐसे बन जाएगा, इसमें ये ऐसे, यहाँ पे ऐसे, मतलब चारों में ऐसे ही OH OH OH। ठीक है, तो एक तो ये बन गया, और एक में मैं सबको नीचे कर दूंगा, मतलब ये एक में सब मैं यूज कर लूंगा, तो वो दोनों सेम ही होंगे। ठीक है, मतलब इसको मैं पलट दूंगा तो वो बैक वगैरह बन जाएगा, तो एक स्ट्रक्चर तो ये हो गया, दूसरा क्या बना लूँ, दूसरा इस टाइप से कुछ बन जाएगा, इसमें
मान लो ये दोनों ओ एच ऊपर और ये दोनों नीचे, ठीक है। फिर तीसरा कुछ इस टाइप से बन जाएगा जिसमें ये दोनों नीचे और ये दोनों ऊपर। ये ध्यान रखना कि ये दोनों सेम नहीं है, तुम इसको पलटोगे तब ये नहीं बन सकता, तो ये दोनों डिफरेंट है, तो ये थर्ड है। उसके बाद अभी तो और बनेंगे, एक इस टाइप का बन जाएगा जिसमें ये मान लो ये ऊपर, ये नीचे ये ऊपर, ठीक है। और बचा है कुछ? हाँ एक और बचा है इस टाइप से, इसमें ये ऊपर ये नीचे ही, इसके करस्पॉन्डिंग वाला बदल दो, मतलब ये नीचे और ये ऊपर, ठीक है। तो ऐसे करके पांच आइसोमर बनेंगे इसके, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा, जैसे तो आपको इमेजिन करके बनाने हैं। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 26 पे। क्वेश्चन नंबर 26, ठीक है। क्या बोल रहे हैं इसमें? आईयूपैक नेम बताना है इसका, CH2 डबल बॉन्ड CH CH CH3 CH3। तो ऑब्वियसली वाली डबल बॉन्ड यहाँ पे नंबरिंग नहीं चालू होगी, तो 1 2 3 4, क्या हम ऊपर भी जा सकते हैं? एक ही बात है, तो नाम क्या हो जाएगा? फोर कंपाउंड की चेन है इसलिए ब्यूट हो जाएगा, और थर्ड पे मिथाइल है, तो इसका आंसर हो जाएगा 3 मिथाइल ब्यूट 1 ईन। तो इसका करेक्ट नाम हो जाएगा, तो ये है फर्स्ट थर्ड सेकंड ऑप्शन, ठीक है। ब्यूट 1 ईन या 1 ब्यूटीन एक ही बात है, ठीक है। तो आगे बढ़ता है, नंबर ऑफ स्टीरियो आइसोमर्स इस कंपाउंड में। चलो बनाते हैं CH3 CH डबल बॉन्ड CH। इसको मैं बिना बनाए भी देख सकता हूँ, डबल बॉन्ड CH CH3। एक तो सबसे पहली बात, ये सिस्टम एलीन का है। एलीन में क्या सिस्टम होता है? एलीन में जो दोनों कार्बन अटैच होते हैं एंड पॉइंट्स पे, उस पर दोनों अलग अलग ग्रुप जुड़े होने चाहिए। इस पे एच और सी, इस पे एच और ये अलग से कोई ग्रुप जुड़ा हुआ है, और इस कार्बन पे एक एच और एक CH3 जुड़ा हुआ है। मतलब ऐसा ऐसा बना हुआ है ना, ये H डबल बॉन्ड C डबल बॉन्ड C, एक तरफ एच एक तरफ CH3, और यहाँ पे भी ये सी है, इस पे एक तरफ एच है और एक तरफ ये बड़ा सा कंपाउंड CH3 CH डबल बॉन्ड CH, ठीक है। और फिर एस जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो दो डिफरेंट कंपाउंड यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, इसका मतलब ये ऑप्टिकली एक्टिव तो है, तो यहाँ पे दो बन जाएंगे मिरर इमेज। लेकिन यहाँ पे एक और डबल बॉन्ड दिया हुआ है, तो इसके करस्पॉन्डिंग दो और बन जाएंगे सिस और ट्रांस, ठीक है। तो दो यहाँ पे बोल कितने हो गए? 2 × 2 4। इसका आंसर क्या आएगा? वो इसका करेक्ट आंसर होगा, बोल किसमें दिया हुआ है? इसमें दिया हुआ है, तो इसका करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 28। क्या बोल रहे हैं इसमें? 20% साइड से ऑक्यूपाइड बाय नाइट्रोजन मॉलिक्यूल्स, डेंसिटी दी हुई है सरफेस की, टोटल सरफेस एरिया दिया हुआ है, कैटलिस्ट 300 केल्विन पर है, और N2 इज कम्प्लीट डिजॉल्व इनटू द प्रेशर ऑफ दिस मच एंड वॉल्यूम ऑफ दिस मच। तो अपने नंबर ऑफ एक्टिव साइड्स ऑक्यूपाइड बाय ईच एक्टिव मॉलिक्यूल निकालना है, तो ठीक है। तो निकालते हैं टोटल साइड्स कितनी है। टोटल साइड्स हो जाएंगी 6.023 × 10^14 × 1000 cm², मतलब कितना हो जाएगा? 6.023 × 10^17, ठीक है। ये टोटल साइड्स हो गई। अभी नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ N2 निकालने पड़ेंगे पहले, तो अपने को कितने होंगे? वो हो जाएंगे PV/RT, जो नंबर ऑफ मोल्स होते हैं, मल्टीप्लाई बाय एवोगैड्रो नंबर। P कितना दिया हुआ है? 0.001 मल्टीप्लाई बाय 2.46 × 10^-3 डिवाइड बाय आर होता है 0.0821 इंटू टेम्परेचर है 300 केल्विन इंटू Na होता है 6.023 × 10^23, ठीक है। तो यहाँ से मैं नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकाल लूंगा, कुछ वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। मैं निकाल नहीं रहा, फिर आपको क्या निकालना है? नंबर ऑफ एक्टिव साइट्स ई बाय नंबर ऑफ एक्टिव साइट्स ऑक्यूपाइड बाई ईच N2 बाय ईच N2 मॉलिक्यूल। तो कितनी होंगी? वो होंगी टोटल जो यहाँ से आई, टोटल साइज कितनी है? 6.023 × 10^17
डिवाइड बाय नंबर ऑफ एन टू मॉलिक्यूल्स। इसको अगर मैं एक्स मानू डिवाइड बाय एक्स, तो जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो मेरा फाइनल आंसर टू आ जाएगा। ठीक है, तो सही आंसर क्या हो गया, टू हो गया। तो आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 29, हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स आर प्रेजेंट द कैटलिस्ट यूज इन लेड चैम्बर प्रोसेस। तो आपको पता होना चाहिए इसके लिए कि लेड चैम्बर प्रोसेस में कौन सा कैटलिस्ट यूज होता है, ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। सो कैटलिस्ट यूज्ड इन लेड चैम्बर प्रोसेस क्या होता है, वो होता है NO। तो नाइट्रोजन में कितने होते हैं, नाइट्रोजन में होते हैं 7 इलेक्ट्रॉन्स, ऑक्सीजन में कितने होते हैं, ऑक्सीजन में होते हैं 8, इसमें आंसर क्या हो जाएगा 15, तो इसका आंसर क्या हो गया 15। ठीक है, तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 30 एंड लास्ट क्वेश्चन, क्या बोल रहे हैं इसमें, क्वेश्चन नंबर 30 क्या बोल रहे हैं, ओरली है इन रिएक्शन विच आर द फॉलोइंग चेंजेस प्रेजेंस ऑफ कैटलिस्ट। तो सबसे पहले तो मैकेनिज्म चेंज होता ही है, क्योंकि वो एक ऐसे पाथ लेके जाते हैं जिसमें एक्टिवेशन एनर्जी कम खर्च होती है, और ये एक्टिवेशन एनर्जी कम कर लेता है, लोअर्स एक्टिवेशन एनर्जी। ठीक है, मतलब अगर मैं बना के दिखाऊं इसके, मतलब अगर कोई एनर्जी डायग्राम में बनाऊं, तो बिना कैटलिस्ट के, मान लो ये रिएक्टेंट है, ये प्रोडक्ट है आपका, बिना कैटलिस्ट के वो ऐसे जाएगा, तो कैटलिस्ट के साथ वो ऐसे जाएगा। तो देखो पहले एक्टिवेशन एनर्जी थी इतनी, अब कितनी हो गई, अब हो गई इतनी, तो वो एक्टिवेशन एनर्जी को कम कर देता है, किसी दूसरे मैकेनिज्म से लेके जाता है, तो मैकेनिज्म चेंज होता है, एक्टिवेशन एनर्जी चेंज होती है, एक्टिवेशन एनर्जी चेंज होगी तो ऑब्वियस बात है थ्रेशोल्ड एनर्जी भी चेंज हो जाएगी, तो थ्रेशोल्ड एनर्जी भी चेंज होती है, और क्योंकि दूसरे पास लेके जाया तो वेलोसिटी भी चेंज हो जाएगी, वेलोसिटी मतलब स्पीड चेंज हो जाएगी जल्दी, वेलोसिटी कांस्टेंट, क्यों, क्योंकि रिएक्शन जल्दी प्रोसीड होगी। मतलब अगर इसमें इस पाथ में मान लो आपको एक दिन लगता है, तो इस पाथ में कम टाइम लगेगा, भले ही 16 घंटे लगे 17 घंटे लगे, लेकिन कैटलिस्ट यूज करने के बाद अपने टाइम कम लगता है, तो वेलोसिटी कांस्टेंट चेंज होता है, थ्रेशोल्ड एनर्जी चेंज होती है, और मैकेनिज्म भी चेंज होता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ दिस। तो 30 क्वेश्चन हो गए, तो यहाँ से अपन ने केमिस्ट्री सॉल्व कर ली, तो वही है कि अगर आपने पेपर में अच्छा करना है तो आपने वो केमिस्ट्री जल्दी जल्दी सॉल्व करनी पड़ेगी। मैं आपको समझा के कर रहा था तो मेरे को थोड़ा टाइम लग गया, 1 घंटा लग गया, लेकिन आप केमिस्ट्री पेपर में 40 मिनट के अंदर सॉल्व करनी है, तभी आपको फिजिक्स और मैथ्स के लिए टाइम मिलेगा। तो अगर आपको केमिस्ट्री कॉन्सेप्ट आता है, तो आपने देखा कितनी आसानी से जल्दी जल्दी सॉल्व हो जाती है क्वेश्चन, तो आप अपनी केमिस्ट्री को स्ट्रॉन्ग कर लेना, फिर आपको लाइक पेपर में बहुत मदद मिलती है। ठीक है, तो आई होप समझ में आ गया होगा। थैंक यू।